Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to see how to enter into QuickBooks our accounting entries which are not directly related with all the different vouchers and entries that we have made so far. Abhi tak humne apne system mein bahut sari entries ki hain apni sales ke mutabik aur purchases ke hisab se. Aur in tamam entries mein jo estimate se shuru hoke aapki payment receipt tak jati hain, humne tamam documents beech mein dekh liye hain. Aur humne ye bhi dekh liya hai ki kis tarike se hum invoice ke against check receive karte hain aur usko uske sath reconcile karte chale jate hain. Isi tarah se humne purchase order pe apni purchase start ki aur uske basis pe humne apne vendors ko bhi purchase order diya, uski cheeze inventory mein li aur uska bill enter karke usko bhi humne by check, cash ya online transfer payment kar di. Isse hamari customers aur vendors ke khate aur hamare accounts sahi ho gaye. Lekin iske alawa bahut sari aisi accounting entries hoti hain jo sales aur purchase se directly related nahi hoti. Aur iske liye bhi humne dekha tha, kya agar aapko yaad ho ki humne apne purchase cycle mein bhi jab humne payments ada karni thi to humne other than bill bhi payment ki thi aur isi tarah other than invoice bhi payment receive ki thi. Hota ye hai ki bahut sari entries aisi hoti hain jo hum directly apne general ledger mein karte hain aur ho sakta hai ki ye har maah ho rahi ho ya kisi period ke baad ho rahi ho. Inki pehle misal aap samajh le. Misal ye hai ki agar hum apne paas record kar rahe hain hamare fixed asset ka depreciation, to ye month wise ek activity hai jiske liye humne ek entry dalni hai. Isi tarah se agar hum koi cheez rent, bijli, pani, gas ke bill, ye sari cheeze ada kar rahe hain to humne inke liye pehle general ledger mein apne paas uski provision banani hoti hai. Aam taur pe is tarah ki tamam entries end of the term, end of the month aap standard vouchers ke through dalte hain aur ye voucher aap koi correction karne ke liye bhi istemal kar sakte hain aur apne paas accounts sahi karne ke liye istemal karte hain. Aur phir aam mein isko hum journal kehte hain, jaise ki aap dekh sakte hain. Journal mein hum apne paas tamam wo accounts jo hame apne paas enter karne hain unki hum ek puri list bana lete hain, unki amounts likh lete hain aur ek pura voucher taiyar kar lete hain. Aam taur pe hota ye hai ki mahine ke end mein humne standard voucher soche hue hote hain jinke through hum ye sari apni record keeping kar rahe hote hain aur ye standard voucher har mahine ke end pe banaye jate hain. Iske alawa bhi baaz dafa hame kahin na kahin se petty cash log mein disburse karne ya kisi accountant ko, kisi cashier ko dene ke liye bhi chahiye hota hai. Ye tamam entries jo ke hamare sales aur invoice ke tamam features se bahar hai unhe hame apne paas QuickBooks mein karne ke liye jo voucher istemal karna hai, jo document istemal karna hai, wo kehlata hai journal. Iski numbering bhi hum apne hisab se kar sakte hain taaki hame ye pata rahe ki humne itne sare journal bana liye. Ab hum QuickBooks ki taraf jate hain aur dekhte hain ki hum journal mein ye entries kis tarike se kar sakte hain. Ab aapke paas aapka home page khula hua hai aur aap yahan apni tamam entries pehle hi kar chuke hain jisme aapne customer center mein jaake customer ke bare mein sari entries kar di aur isi mein humne ye bhi dekh liya ki humne apni invoice bhi dali aur payment bhi receive kar li. Isi tarah se vendor ke paas humne purchase order bana ke inventory bhi receive ki hai apne paas, uska bill bhi receive kiya hai aur usko payment bhi kar di hai. Ye routine pura ka pura inventory management system isme maujood hai jo aapke tamam ke tamam masle hal kar deta hai. Lekin jaise ki maine aapko bataya ki hamare paas aise bahut sari entries hoti hain jo hamari in systems ke bahar chal rahi hoti hain lekin unko record karna bahut zaruri hai. Kahin aapne koi lawyer ki fees di hai, kahin aapne koi accountant ki fees di hai, kahin aapne koi aur is tarah ka kaam kiya hai, wo cheeze bhi to humne record karni hai. Wo sales aur purchase ke zumre mein hi nahi aati.
उनको कवर करने के लिए हमें जो डॉक्यूमेंट इस्तेमाल करना है उसका नाम है जनरल जनरल। आइए देखते हैं वो है कहाँ। जब हम अपने मेन्यू आइटम कंपनी को क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक लंबी लिस्ट आ जाती है, जिसमें से एक जो हमारे पास ऑप्शन है वो है मेक जनरल जनरल एंट्रीज। अब हमने इस तमाम चीज़ों को सेट करने के लिए ये एक जनरल जनरल एंट्री इस्तेमाल करनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपके पास कोई क्वांटिटी और आइटम नहीं आ रहा, रीज़न बीइंग कि इधर हमने क्वांटिटी और आइटम के साथ कोई काम नहीं करना। ये प्योरली हमारी एक अकाउंटिंग एंट्री है, जो कि मैंने आपको बताया कि एक स्टैंडर्ड वाउचर के तौर पर भी हम डाल सकते हैं, ये किसी करेक्शन के लिए भी डाली जा सकती है और तमाम उन कामों के लिए इस्तेमाल हो सकती है जो कि सेल्स और परचेज से हटके हों, क्योंकि उसका पूरा का पूरा निज़ाम और सिस्टम हमारे पास क्विकबुक्स में पहले से मौजूद है। अब आप जब भी ये खोलेंगे तो वो अपनी मर्ज़ी का एक हमको इसका नंबरिंग सिस्टम देगा, लेकिन ये नंबरिंग सिस्टम हम अपने तौर पे सेट कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके पास जो टर्म इस्तेमाल होती हो वो स्टैंडर्ड वाउचर की हो और उसको हम जिस तरह से आप चाहें ST करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं, SV करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं और JV करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप ना चाहें तो आप सिर्फ नंबर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम एक स्टैंडर्डाइज तरीके से काम करने के लिए इस पहली एंट्री को ST1 का नंबर दे रहे हैं। इसमें हमारे पास तमाम हमारे चार्ट ऑफ अकाउंट में मौजूद अकाउंट्स आएंगे और हम ये देखेंगे कि हम इससे काम कैसे करेंगे। इसका जो हमने पहला नंबर दिया अभी आपको सेव करके मैं दिखाऊंगा कि आप जब दोबारा आएंगे तो ये ऑटोमेटिकली इसी नंबरिंग स्कीम के ऊपर काम करना शुरू कर देगा। सबसे पहली चीज़ जो हमने यहाँ देखनी है वो ये देखना है कि हमने काम क्या करना है। आसानी के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमने पेटी कैश में से कुछ एक्सपेंस किया, हो सकता है फ्यूल का एक्सपेंस हो या कोई और एक्सपेंस हो, उसको हम रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं। तो किस तरीके से करेंगे? पेटी कैश आपके किसी ना किसी कैशियर, अकाउंटेंट या एडमिन ऑफिसर के पास होता है और ये हम इस्तेमाल करते हैं दफ्तर के मुख्तलिफ कामों के लिए। जैसे कि आपने देखा कि इसमें हमारे पास हमारी इन्वेंट्री का कोई जिक्र नहीं है, हमने 1000 रुपये इस्तेमाल किए हैं। इसके आगे जो मेमो की फील्ड है उसके अंदर आपने इसके बारे में अगर कोई चीज़ लिखनी है तो लिख लें। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा, मैंने कहा है गिवन फॉर वैन फ्यूल, ये एक ख़ास मकसद के लिए इस्तेमाल हुए पैसे और हमारे पास पेटी कैश में से गए हैं और इसे हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। और इसी तरह जब हम अगली लाइन पर आएंगे तो आप देख रहे हैं कि उसने ऑटोमेटिकली तमाम का तमाम अमाउंट डेबिट के कॉलम में डाल दिया। हो सकता है कि आप ये वाली पेमेंट एक से ज़्यादा जगह इस्तेमाल करें तो आप इसको बआसानी ब्रेक कर सकते हैं, और जब आप ब्रेक करेंगे तो आपको ये याद रखना चाहिए कि हम क्योंकि अकाउंटिंग सिस्टम में काम कर रहे हैं इसलिए हमारा डेबिट हमेशा हमारे क्रेडिट के बराबर होगा। चाहें तो हम इसको भी दो में ब्रेक कर लें, लेकिन फिलहाल इस डॉक्यूमेंट के लिए हम इसे ब्रेक नहीं करेंगे। नेक्स्ट में आके हम देखते हैं कि वो किस तरीके से होगा। अब ये हमारा एक एक्सपेंस था और हमने इसके अगेंस्ट फ्यूल को एक्सपेंस आउट किया है कि हमने इसके ऊपर फ्यूल या इसके अंदर पेट्रोल डलवाया। ये हमारी एक डॉक्यूमेंट बन गई है, इसको हम सेव करते हैं और हम अब देखते हैं कि नेक्स्ट में हम इस अमाउंट को किस तरीके से ब्रेक करके अपने एम्प्लॉयज़ को या किसी को भी दे सकते हैं। इसे हम कहेंगे सेव एंड न्यू। अब जैसे ही हमारा ये डॉक्यूमेंट सेव हुआ आप देख सकते हैं कि एंट्री नंबर इस डॉक्यूमेंट की अब ST402 आ गई है। इसका मतलब है कि हमने जो अपना डॉक्यूमेंट सेट किया था और उसकी नंबरिंग स्कीम दी थी, आपका सिस्टम क्विकबुक्स उसको अब फॉलो कर रहा है और उसी तरतीब से अब चलेगा। ये इसका अपना एक बिल्ट इन फीचर है। आए इस दफ़ा हम एक से ज़्यादा को पेटी कैश में से हम फंड्स देते हैं और मेमो में भी हम बाद में लिखते जाएंगे। अब जैसे कि मैंने आपसे कहा कि जैसे ही हम क्रेडिट में कोई अमाउंट डालेंगे पूरी की पूरी ब्रेक होके सेकेंड लाइन में आ जाएगी, लेकिन इस दफ़ा हमने एक लाइन से अपना डेबिट एंड क्रेडिट बराबर नहीं करना, हमने दो टाइप के एक्सपेंसेस किए हैं। हम दोनों को रिकॉर्ड करेंगे और इंश्योर करेंगे कि ये हमारा सिस्टम बैलेंस हो जाए।
आइए हम कोई और इसके ऊपर एक्सपेंस करते हैं, रिपेयर एंड मेंटेनेंस। और ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि जैसे ही हमने वहाँ 2000 रुपये दिए, ऊपर हमने उसके 1000 रुपये एडजस्ट किए हैं, तो जो बाकी मांदा अमाउंट है वो ऑटोमेटिकली हमारे तीसरी रो में आ गई है। हो सकता है इससे भी ज़्यादा हमने एंट्रियाँ की हों, लेकिन ये आपकी बैलेंसिंग अमाउंट साथ साथ चलती रहेगी और आपको अपनी फिगर्स आउट होने नहीं देंगी। अब हमने 500 रुपये दिए हैं ऑफिस सप्लाईज में, कोई चीज़ भी आ सकती है। हो सकता है कि इसके साथ ही हमने किसी ना किसी चीज़ को भी, यानी कि अपने लिए कागज़, पेन, पेंसिल, ये तमाम चीज़ें मंगवाई हूँ। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम यहाँ अमाउंट डालते जा रहे हैं, ऑटोमेटिकली ये वैल्यू यहाँ बढ़ती या घटती जा रही। थोड़ी देर के लिए देखें कि हम इसे 700 करते हैं तो क्या होगा। अब हमने यहाँ पोस्टेज डाल दी है। अब हमारे पास ये जो चीज़ है ये बैलेंस नहीं है, और ये हमें सिस्टम बता रहा है कि आपका ट्रांजैक्शन की जो बैलेंस है वो आपस में मैच नहीं कर रहे, इसलिए ये डॉक्यूमेंट सेव नहीं होने दे रहा, और वो आपसे कह रहा है कि इसको सही करें। दो तरीक़े हैं, हो सकता है कि आपने पेटी कैश की अमाउंट गलत लग दी हो, या आपने इनमें से किसी और की फिगर गलत लिख दी हो। हम ये समझते हैं कि हमने पोस्टेज की वैल्यू गलत लिख दी है, अब हम इसे करेक्ट किए देते हैं। अब हमारे पास ये दोनों अमाउंटें डेबिट एंड क्रेडिट की बराबर हो गई हैं। अब हम देखते हैं इसे सेव करके। जैसे ही हमने अपनी डॉक्यूमेंट को, वाउचर को बैलेंस किया है, डेबिट एंड क्रेडिट बराबर किया है, फौरन ही उसने उसको सेव कर लिया है, और हमारे पास अगली एंट्री का नंबर भी आ गया है। और इस तरीके से हमने अपने जर्नल वाउचर में अपनी पसंद की एंट्री कर दी है, जो हमारे पास सेल्स या परचेजेस से पूरी नहीं हो रही थी। अभी तो मैंने आपको बड़ा सिंपल वाला एक तरीके का दिखाया, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मंथ एंड या जब भी एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड आपके जो मेन मैनेजमेंट और अकाउंटेंट्स हैं वो आपको एक पूरा वाउचर बना के देंगे जिसमें तमाम डेबिट एंड क्रेडिट्स बराबर होंगे, और ये एक बैलेंसिंग एंट्री होगी जो कि हम अपने सिस्टम में डालेंगे। ये हमारे पास ना सेल्स के थ्रू आएगी, ना ये हमारे पास कोई परचेज के थ्रू आएगी। इस पूरे को हमने कैप्चर करना है अपने जेवी के थ्रू, जिसे हम स्टैंडर्ड वाउचर भी कह सकते हैं, जिसको जेवी की तरह भी नंबरिंग हम दे सकते हैं, जो हम उसे करना चाहें। ये हमारी एंट्री होगी जनरल जनरल की। जनरल जनरल में आपने ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो आपको आएगी वो आपने चार्ट ऑफ अकाउंट के कोड वाइज डालनी है, आपने डेबिट एंड क्रेडिट बराबर रखना है और इसको सेव कर देना है। इसमें ना आपसे कोई क्वांटिटी पूछेगा, ना कोई इसके अलावा सेल टैक्स या उस तरह की चीज़ें इसमें ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होके आएंगी। ये पूरा एक रजिस्टर है जिसमें हम अपनी अकाउंटिंग एंट्री करते हैं, और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि एज फार एज क्विक बुक्स इज कंसर्न, दीज आर कॉल्ड जनरल जनरल एंट्रीज। और आपको वैसे अकाउंटिंग टर्म्स में भी लोग यही कहते हैं कि हम एक जनरल एंट्री कर रहे हैं। जनरल एंट्री का मतलब ही यही है कि हम अपने जर्नल में ये सारी डेटा सेव करने लगे हैं, और ये बहुत सी दफ़ा आप देखेंगे तमाम बड़े सिस्टम्स में, छोटे सिस्टम में, ये एक वो वाली एंट्रीज होती हैं जो आपके अकाउंटेंट्स फाइनलाइज करके आपको देते हैं। ना ये आपके इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम से आती है, ना ये आपके सेल्स एंड परचेज वाले सिस्टम से आती हैं। अब हमने देख लिया कि हमने जनरल जनरल में अपनी अकाउंट्स की तमाम एंट्रीज अदर दैन इन्वेंट्री एंड सेल्स मैनेजमेंट सिस्टम किस तरीके से करनी है। ये एंट्रीज आपने अपनी पसंद से नहीं करनी, ये टिपिकल अकाउंटिंग एंट्रीज होंगी, और ये आपको आपके अकाउंटेंट या मैनेजमेंट वाले इन्फॉर्मेशन देंगे कि ये डेटा आपने इसके अंदर डालना है। हो सकता है वो प्रिंटेड फॉर्म में आपको दें, हो सकता है वो एक्सेल में आपको दें, लेकिन इसमें आपके पास सिर्फ चार्ट ऑफ अकाउंट का कोड होगा और अमाउंट होगी, और हम ये एंट्रीज एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड करते चले जाएंगे। बहुत सारी, जैसे मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ कि स्टैंडर्ड एंट्रीज होती हैं जो कि हर मंथ एंड पे हम करते हैं, जिसमें रेंट,
آپ کی تمام یوٹیلیٹیز کے خرچے، آپ کی گاڑیوں کے خرچے، آپ کی ڈپریسیشن، آپ کا لیز، آپ کی سیلریز، یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہم ایک سٹینڈرڈ واؤچر کے تحت ڈالتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ تمام چیزوں کو علیحدہ علیحدہ بائیفرکیٹ کرنے کے لیے آپ کی کمپنی نے یہ رول بنایا ہو کہ تمام چیزوں کے علیحدہ علیحدہ واؤچر بنیں گے. اگر یہ علیحدہ علیحدہ بھی واؤچر بن رہے ہیں تب بھی آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. نمبرنگ سیریز جو آپ کی اس واؤچر کی ہوگی وہ آپ نے سیٹ کرنی ہے تاکہ آئندہ آنے والی ترتیب بھی وہی رہے جو کہ آپ ایک بار سیٹ کر دیں گے. اور جنرل میں ہم نے جتنی انٹریز کریں گے وہ ہمارے اکاؤنٹس کو ضرور ٹچ کرے گی، ہمارے بیلنس شیٹ میں ضرور ریفلیکٹ ہوگی، لیکن ہماری انوینٹری کو کسی طور پہ کسی طرح سے بھی ہٹ نہیں کرے گی. سو آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ دا ریزن اینڈ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ انٹرنگ اے جنرل انٹری ان کوئک بکس.